الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين وقال أنت من قائل ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين وقال عز من قائل فصل لربك وانحر وقال عز من قائل لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم إلى آخر الآيات وكان النبي صلى الله عليه وسلم مكث في المدينة 10 سنين يضحي وجاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يضحي بكمشين أملحين أقرنين إلى آخر ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم برادران اسلام دینی اور ملی بھائیوں نوجوان دوستوں باپ اور بزرگوں قابل احترام ماں اور بہنوں عزیز بچوں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے مایا فضل ہے اس کا احسان ہے انعام ہے کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ اجر و ثواب کے حصول کے لیے اللہ تعالیٰ کی قربت کے لیے اللہ عز و جل کی نعمتوں کے حصول کے لیے جنت اور ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مغفرت اور اس کا رضوان حاصل کرنے کے لیے بار بار مسلسل یکے بعد دیگرے نیکیوں کے عبادت کے موسم عطا فرماتا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پایا احسان ہے۔ اللہ عز و جل کی حمد کریں، اللہ تعالیٰ کا ہم اور آپ شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو بندگی کے لیے پیدا فرمایا اور بندگی کے لیے بہت سارے ایسے موسم مستقل طور پر عطا فرمائے جس میں ہم تھوڑی سی محنت کر کے عبادت اور بندگی کا چھوٹا سا کام کر کے بہت بڑے اجر و ثواب سے مالا مال ہو جائیں، بہت بڑا اجر و ثواب حاصل کر لیں، اپنے دامن مراد کو پا لیں۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں مواقع عطا فرمائے ہیں، مواقع بخشے ہیں۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، قابل احترام اور بہنوں، عزیزوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کا یہ موسم بڑا ہی عظیم الشان ہے کہ اس موقع پر، اس مناسبت پر دو عظیم الشان عبادتوں پر گفتگو چل رہی۔ ایک تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین اور اسلام، دین اسلام کا آخری رکن، پانچواں رکن حج بیت اللہ، اور حجاج کرام عازمین حج الحمدللہ پشا پشا اللہ تعالیٰ کے گھر خانہ کعبہ کا سفر کر رہے ہیں۔ کچھ لوگ باقی ہیں جو آج بھی سفر کر رہے ہیں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ تو حج بیت اللہ کی عبادت کا بھی ایک بہت ہی عظیم الشان موقع ہے۔ جو لوگ بھی سعادت سے بہرابر ہوئے ہیں، اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی اس عظیم الشان عبادت کو قبول فرمائے، اللہ عز و جل انہیں اس عظیم الشان عبادت کے مقاصد کو، اس کے اہداف کو مد نظر رکھتے ہوئے اسی احساس کے ساتھ، اسی شعور کے ساتھ حج بیت اللہ کی عبادت انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سنت کی روشنی میں سارے عازمین کو اپنے اعمال حج، اپنے مناسک حج کی تکمیل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین رب العالمین۔ اسی طرح سے دنیا کے گوشے گوشے میں جو مسلمان بستے ہیں انہیں بھی اللہ عز و جل نے اس موقع پر ماہ ذی الحجہ کی 10 تاریخ، ایسے ہی 11, 12 اور 13 تاریخوں میں قربانی جیسی عظیم الشان عبادت عطا فرمائی۔ یہ عبادت بہت سارے اہداف، بہت سارے مقاصد کو اپنے اندر لیے ہوئے۔ ہم جب قربانی کا جانور خریدیں، اس کے خریدنے کا ارادہ کریں، خرید کر کے لے آئیں، اسے اپنے گھر میں رکھیں، اس کی دیکھ ریکھ کریں، اور اس کے بعد جب اس کا مقررہ وقت یعنی یوم النحر اور اس کے بعد کے 3 دن جب آئیں، تو ہم ان سارے مواقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس عبادت کو جب انجام دیں تو ان تمام اہداف اور مقاصد کو اپنے مد نظر رکھیں۔ یہ کوئی رسم نہیں ہے، یہ کوئی عادت نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ایسا کبھی
आपके हमारे जहन में किसी भी भाई बहन के जहन में ना आए कि ये तो कुर्बानी का काम हमेशा हम करते हैं, हर साल कुर्बानी आती है और हम कुर्बानी के लिए जानवर खरीदते हैं और उसके बाद वक्त मुकर्रर पर लाकर ज़बह कर देते हैं, उसके गोश्त को टुकड़े करके तकसीम करते हैं, खाते हैं, खिलाते हैं अज़ीज़ा को, अकारीब को, और उसके बाद ये सिलसिला 13 तारीख की शाम को ख़त्म हो जाता है। बस इतना ही, ये कुर्बानी नहीं है। कुर्बानी के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत ही अजीम शान अहदाफ और बहुत सारे मकासद रखे हैं। उसका एहसास एक बंदे मुसलमानों को होना चाहिए, उस शऊर के साथ कुर्बानी की इबादत अंजाम देनी चाहिए। अगर ये मकासद और अहदाफ कुर्बानी के या किसी भी इबादत के, और खासतौर पर कुर्बानी की बात चल रही है, तो कुर्बानी के अगर अहदाफ व मकासद हमारे मद्देनजर न रहें, हमारे जहन में, हमारे दिल में, हमारी तबीयत में अगर इसका शऊर न रहे, सही मानों में इसका एहसास न रहे, और ये एहसास व शऊर मुस्तकिल तौर पर बदस्तूर इबादत के अंजाम देने के पहले से लेकर इबादत अंजाम देने तक और उसके बाद तक और उसके बाद हमेशा हमेशा हमारी और आपकी जिंदगियों में अगर ये साथ शुरू न रहे, तो फिर ये इबादत उस माने में इबादत नहीं रह जाएगी, बल्कि एक आदत की रस्म, आदत की शक्ल और रस्म की शक्ल बन जाएगी। तो अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला हमें अपनी तमाम इबादतों को उन्हीं अहदाफ व मकासिद की तकमील के एहसास के साथ अंजाम देने की तौफीक अता फरमाए, जो उसने अपनी किताब में बयान फरमाए हैं या अपने नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी मुबारक से सुन्नत में बयान फरमाए हैं या उम्मत के असलाफ हज़रात सहाबे किराम ताबईन और तबे ताबईन ने और उनके बाद उम्मत के अजिल्ला अइमा और उलमा ने अपनी किताबों में तहरीर किए, अल्लाह तबारक व तआला उन अहदाफ व मकासिद को समझने की तौफीक अता फरमाए। कुरान करीम की आयत को जब हम पढ़ते हैं, खुसूसियत के साथ वो आयतें जो हज बैतुल्लाह से मुतालिक हैं और उसी के ज़िम्न में कुरान कुर्बानी से मुतालिक हैं, या ऐसे ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पर गौर करते हैं और खुसूसियत के साथ कुर्बानी के दौरान, यानी जब हम जानवर को ज़बह करते हैं, जब उनकी गर्दन पर छुरी चलाते हैं, उससे पहले और उस वक्त की हदीसों पर अगर हम गौर करें तो हमें उस सारे अहदाफ़ व मकासिद हमारे सामने खुल करके आ जाते हैं कि आखिर कौन से वो अजीम मकासिद हैं जिसकी तकमील के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने हमें ये इबादत अता फरमाई है। ये तो एक मुत्तफ़का अकीदा है और मुत्तफ़का मसला है अकीदे का कि हम और आप इस बात को अपने ज़हन दिमाग में, शऊर में, दिल में, अपने सीने के गोशे गोशे में रखें कि इबादत जो अल्लाह तबारक व तआला ने हमें दीन इस्लाम में अता फरमाई है, उसकी हैसियत फ़र्ज की हो, उसकी हैसियत अरकान की हो, उसकी हैसियत सुनन मुस्तहबात की हो, फ़ज़ाइल की हो, किसी भी किस्म की इबादत का कोई फ़ायदा अल्लाह तबारक व तआला को नहीं पहुँचता, किसी भी इबादत की अंजाम दही का फायदा बंदे को मिलता है, उसका अजर बंदे को मिलता है, उसका सवाब बंदे को मिलता है, उसके जरिए से बंदा अल्लाह तबारक व तआला से करीब होता है, उसके जरिए से अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बंदे को अल्लाह की मोहब्बत मिलती है। सारे फवाइद इबादत की अंजाम दही के खुद अमल करने वाले को, आबिद को, इबादत करने वाले को उसके फवाइद हासिल होते हैं। ऐसा नहीं है कि हम दीन इस्लाम के 5 अरकान कलमे तौहीद और ऐसे ही नमाज का क़याम, रोज़ा, ऐसे ही हज बैतुल्लाह, ऐसे ही ज़कात की जो अरकान है इसको अदा करें या कुर्बानी की इबादत को अंजाम दें या ऐसे ही सदक़ात और खैरात हैं, नज़र और नियाज हैं और दीगर सारी इबादतें, किसी इबादत का कोई फ़ायदा रब्बी ज़ुल्जलाल को होगा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कोई भी अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात में हमारी और आपकी इबादत से इजाफा होने वाला नहीं है। अगर हम सुबह शाम अल्लाह की इबादत को अंजाम दें, अपने सर को अल्लाह तबारक व तआला के सामने उम्र भर सजदे में झुकाए रखें, टेके रखें, तब भी अल्लाह तबारक व तआला को हमारी इबादत से कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला की असमत में, उसकी किबरियाई में, उसकी बड़ाई में, उसकी शान में कोई एक जर्रा भी इजाफा होने वाला नहीं है। अगर सारी इंसानियत अल्लाह तआला की बंदगी करने पर मुत्तफिक हो जाए और पूरे तौर पर इबादत को अंजाम दे, तो भी अल्लाह तआला को एक जर्रे का कोई फायदा नहीं होगा। अगर पूरी इंसानियत बगावत पर उतर आए, सारे इंसान, सारे जिन्नात, जो दो मखलूकात को अल्लाह तबारक व तआला ने मुकल्लफ किया है, वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, जिन्नों और इंसानों को मुकल्लफ किया है, अगर ये दोनों इसमें मखलूकात की अगर अल्लाह तबारक व तआला की बगावत पर तुल जाए, अल्लाह तआला की इबादत न करे, कोई सजदा न करे, कोई इबादत न करे, कोई हज न करे, उमरा न करे, नमाज, रोजे, ज़कात, सदक़ात कुछ न दे, कोई कुर्बानी न करे, एक सजदा भी अल्लाह तबारक व तआला के सामने न करे, तो अल्लाह तआला की शान में, उसकी अजमत में एक जर्रा कमी भी पैदा नहीं होगी।
हमारी औलाद की इबादत से न कोई अल्लाह ताला को फायदा होगा, न हमारी औलाद की इबादत न करने से अल्लाह तबारक व तआला को किसी तरह का नुकसान होगा। याद रखें, ये इबादतों का फायदा आबिदों को मिलता है, ये बंदों की मसलहत के लिए है, हमारी और आपकी मसलहत के लिए है कि दुनिया में इबादत के नतीजे में अल्लाह तबारक व तआला हमें अमन अता फरमाएगा, शांति अता फरमाएगा, अपनी रहमतों में रखेगा, हमें अल्लाह तबारक व तआला सुख की और ऐसे ही पाकीज़गी की जिंदगी अता फरमाएगा, खुशगवारी अता फरमाएगा, और मरने के बाद अल्लाह तबारक व तआला अपनी मग़फ़िरत से, रिज़ामंदी से, जन्नत से नवाजेगा। इसका सारा का सारा फायदा बंदे को मिलता है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला के कलाम की आयतों पर गौर करें। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, मन अमिल सालिहन फली नफ्सि व मन असा फअलैहा, जो नेक अमल करेगा उसका फायदा अमल करने वाले को मिलेगा, और जो बदअमली करेगा उसका खमियाजा भी वही उठाएगा। अल्लाह तबारक व तआला को हमारी इबादत से कोई फायदा होना है, ना अल्लाह तबारक व तआला को हमारी बगावत से कोई नुकसान होने वाला है। सारी अच्छाइयों का सिला और बदला हमें अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाएगा, और सारी नाफरमानियों का, सारी मुखालफतों का मेरे भाइयों अज़ाब और उसकी सजा जो होगी वो भी हमें और आपको ही भुगतना होगा। इसलिए इबादतें ये अल्लाह ताला के इनामात हैं, इबादतें अल्लाह तबारक व तआला का फजल है, इबादतें अल्लाह तबारक व तआला ने हम बंदों की मसलहत के लिए अता फरमाई हैं। इस कदर अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों पर रहीम है, करीम है, मेहरबान है कि अपनी बंदगी के काम बता रहा है, ये बंदो बंदो ये काम करो, ये काम करोगे तो मैं तुम्हें इतना अजर सवाब अता फरमाऊंगा। इसका ये सिला है, इसका ये बदला है, दुनिया में ये अजर सवाब है, आखिरत में सिला और बदला है। ये अल्लाह तबारक व तआला की रहमत है कि उसने अपने बंदों के लिए अपनी रिजामंदी की बातों को बतला दिया है, और जिन चीजों से अल्लाह तबारक व तआला नाराज होता है अल्लाह ताला ने हमें उनसे भी आगाह कर दिया है। अल्लाह ताला ने हमारी मसलहत के लिए अंबिया और पैगंबरों को भेज दिया, रसूलों को भेज दिया, ताकि उसके बंदों को पता चल जाए कि अल्लाह ताला को क्या मंजूर है। अल्लाह ताला ने किताबें उतार दी ताकि बंदों को मालूम पड़ जाए इन किताबों के जरिए से कि अल्लाह ताला की रिजा किस चीज में है, अल्लाह ताला की नाराजगी किस चीज में। ये अल्लाह ताला की तरफ से हम बंदों पर बहुत बड़ा मेरे भाई इनाम है, इकराम है, अल्लाह तबारक व तआला की बहुत बड़ी मेहरबानी है, उसकी राहत और रहमत है। ये अल्लाह ताला ने हमें और आपको ये सारी चीजें अता फरमाई है। बहरहाल मेरे भाइयों, मुझे अर्ज ही करना है आज के इस खुतबे जुमा में चंद बातें बतौर याद दहानी, बतौर तस्कीर, अपने आप को सबसे पहले समझाने के लिए, नसीहत करने के लिए, उसके बाद ये बातें अल्लाह की कलाम की आयात और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की रोशनी में आप भाइयों तक, बहनों तक पहुँचाने के लिए। ये अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अगर कुर्बानी जैसी इबादत अता फरमाई है तो हमें चाहिए कि हम किताब और सुन्नत के दलाइल की रोशनी में ये समझें कि कुर्बानी क्या है, इसके पीछे अहदाफ और मकासिद क्या है। दो चार मकासिद आपके सामने पेश करना है और दुआ करनी है अल्लाह तबारक व तआला से कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल हर कुर्बानी करने वाले भाई को, बहन को इन मकासिद को अपने मद्देनजर रखने की तौफीक अता फरमाए, इन अहदाफ की तकमील की नीयत से, इसी इंटेंशन से, इसी सोच के साथ कुर्बानी की इबादत अंजाम देने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह तबारक व तआला इसे अपने फ़ज़्ल व करम से कबूल फरमा ले। इसका सिला और बदला अल्लाह तबारक व तआला हमें इस दुनिया में भी और आखिरत में भी अता फरमाए। आमीन या रब्बिल आलमीन। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, कुर्बानी की मसलहतों में से, मकासिद में से, उसकी अदा में से एक सबसे बड़ा और अहम और बुनियादी मकसद यह है कि अल्लाह तबारक व तआला इस कुर्बानी के जरिए से अपनी तौहीद का इखलास का ऐलान करना चाहता है, अपनी तौहीद का ऐलान करना चाहता है, अपनी वहदानियत का ऐलान करना चाहता है, अल्लाह तबारक व तआला इखलास का ऐलान करवाना चाहता है, देखना चाहता है बंदों को कि कौन है जो अपने सीने की गहराइयों में खालिस तौहीद रखता है, किसके यहाँ इस इबादत में इखलास और इलाहियत है, किसके दिल के अंदर अल्लाह तबारक व तआला का सच्चा तक्वा, इसे अल्लाह तबारक व तआला देखना चाहता है और इसी मकसद को दुनिया में काम करना चाहता है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, कुरान करीम की आयतें जब हम पढ़ते हैं, मिसाल के तौर पर चंद आयतें जो आपके सामने पढ़ी गई और इस माने की और बहुत सारी आयतें हैं, अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है। एक आयत करीमा के अंदर जो कुर्बानी से खास बिल्कुल मुताल्लिक है, उसमें अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, वली कुल्लि उम्मतिन जअलना मनसका लियज़कुरु इस्मल्लाहि अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम फ़इलाहुकुम इलाहुन वाहिद वलहु अस्लिमू
وبشر المؤمنین, اللہ فرماتا ہے ہم نے ساری امتوں کو, دنیا میں جتنی بھی امتیں آئی ہیں ہر امت کو ہم نے قربانی کی عبادت عطا فرمائی ہے. میرے بھائیوں, اللہ تعالیٰ کیا بتانا چاہتا ہے, یہ محض خبر نہیں ہے, یہ محض انفارمیشن نہیں ہے, بلکہ اس کے اندر ایک پیغام چھپا ہوا ہے. پیغام یہ ہے کہ قربانی بہت عظیم عبادت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی, اتنی عظیم عبادت ہے کہ ہر امت کو یہ عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے. اور اے امت محمد کے لوگوں, تمہیں بھی اسی سلسلے میں آخری امت ہو تم, تمہیں بھی ہم نے قربانی عطا فرمائی ہے. جو مقصد ان امتوں کو قربانی کے پیچھے دیا گیا, وہی مقصد تمہارے لیے بھی ہے. تمہیں چاہیے کہ انہیں مقاصد کو سامنے رکھ کر کے قربانی کرو. آگے اللہ نے ان مقاصد میں سے چند کا تذکرہ فرمایا ہے. کیا مقصد ہے قربانی کا؟ اللہ فرماتا ہے لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ. اس لیے قربانی ہے تاکہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لو, اللہ تعالیٰ کے نام کا ذکر کرو ان جانوروں پر جو جانور اللہ نے تمہیں عطا فرمائے ہیں. اللہ نے جن جانوروں کو تمہیں عطا فرمایا ہے ان جانوروں پر جب تم چھری چلاؤ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لے کر کے چھری چلاؤ. جب دنیا میں ایسے لوگ ہیں جو غیر اللہ کے نام پر جانوروں کو ذبح کرتے ہیں, غیر اللہ کا نام لے کر ذبح کرتے ہیں, غیر اللہ کے آستانوں پر ذبح کرتے ہیں, غیر اللہ کو خوش کرنے کے لیے جانور ذبح کرتے ہیں, ایسے موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کو قربانی کی عبادت کا مقصد بتلا رہا ہے کہ تمہیں اس بات کو جاننے کی ضرورت ہے کہ تم جب قربانی کرو گے تو پوری دنیا میں وہ لوگ جو غیر اللہ کے نام کی قربانیاں کرتے ہیں, غیر اللہ کے نام پر قربانیاں کرتے ہیں, غیر اللہ کو راضی کرنے کے لیے قربانیاں کرتے ہیں, اس وقت تم اعلان کرو کہ یہ جانور جن پر ہم چھری چلا رہے ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عطا کردہ جانور ہیں اور ان پر اللہ کا نام لے کر کے ہم چھری چلا رہے ہیں. اللہ نے دو باتیں بیان فرما دی, ہمیں اس بات کو سمجھنا ہے, احساس کرنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کا ذکر کرنا علامہ رزقکم من بہیمۃ الانعام, وہ جو چوپائے جانور قربانی کے اللہ نے تمہیں عطا فرمائے ہیں, جو لوگوں کو عطا فرمائے ہیں ان پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لینا ہے. دو باتیں بتا دی گئی, ایک تو اللہ کا نام لینا ہے, اللہ کے نام کا اعلان کرنا ہے. بسم اللہ کہہ کر کے ہم جانور کو ذبح کرتے ہیں, اللہ اکبر کہہ کر کے جانور کو ذبح کرتے ہیں, اور اس کے بعد بعض روایتوں میں, اور وہ روایتیں بھی حسن درجے کی ہے, انی وجہت وجهی للذی, اسے بھی ہم پڑھتے, اس میں بھی اسی بات کا اعلان کیا گیا. ایک بندہ جب قربانی کرتا ہے تو اعلان کرتا ہے یہ جانور جسے ہم تم ذبح کر رہے ہو یاد رکھو نہ تمہارا ہے نہ ہمارا ہے, تم نے خریدا ہے اللہ کے عطا کردہ مال سے خریدا ہے, ہم نے خریدا ہے اللہ کے دیوے مال سے خریدا ہے, اور اللہ ہی کی عطا کردہ اس نعمت پر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے چھری چلانے جا رہے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کے بارے میں اس بات کا اعتراف کہ یہ اللہ کا دیا ہوا جانور ہے, علامہ رزقہم, جو اللہ نے عطا کیا ہے, جو اللہ نے دیا ہے, جو اللہ نے روزی دی ہے یعنی عطا کیا ہے. میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, کبھی ہمارے دل میں نہ آ جائے کہ میں تو اتنی سارے جانوروں کی قربانی کرتا ہوں, میں تو اتنا لاتا ہوں, اتنے اتنے قیمت کا لاتا ہوں, اتنے ہزار کے, اتنے لاکھ کے لاتا ہوں. نہیں, ہمیں یہ احساس ہونا چاہیے کہ یہ روزی, یہ عطا کردہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے. کبھی کم یا زیادہ کی قربانی کرے, ہمارے دل میں شیطانی وسوسہ نہ ڈال دے کہ تم تو بہت خرید کر کے لائے ہو, تم نے تو بہت زیادہ قربانی کر رکھی ہے. اللہ تعالیٰ کم کی توفیق دے, زیادہ کی توفیق دے, کم کی استطاعت ہو, زیادہ کی استطاعت ہو, یہ احساس رہنا چاہیے کہ یہ جانور جس پر ہم چھری چلا رہے ہیں یہ اللہ کا دیا ہوا ہے, اللہ کا دیا ہوا ہے. اللہ نہ دیتا تو ہم قربانی کہاں سے کرتے, اللہ کا عطا کردہ ہے. دوسری چیز, اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لینا ہے ان جانوروں کے اوپر. تو میرے بھائیوں, یاد کریں وہ ان آیتوں کو آپ پڑھتے ہیں, ہم پڑھتے ہیں, جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا, وَمَا أُحِلَّ بِهِ لِغَيْرِ اللَّهِ, یا وَمَا أُحِلَّ لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ, اللہ تبارک و تعالیٰ کا, اللہ تعالیٰ کے علاوہ کا نام جس پر لیا جا رہا ہے. مشرکین کو دیکھو, کفار کو دیکھو, اللہ تبارک و تعالیٰ کو چھوڑ کر کے غیروں کے نام پر جانور ذبح کرتے ہیں, غیروں کے نام سے جانور کو ذبح کرتے ہیں, چڑھا بھی چڑھاتے ہیں, غیر اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ایسے میں ہم توحید کا اعلان کریں. اسی لیے میرے بھائیوں, نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم جب جانور کو ذبح کرتے تھے تو آپ کیا کہا کرتے تھے؟ ہم بھی کہتے ہیں اللہم ھذا من تولد, اے اللہ یہ جانور تیری طرف سے ہے, تو نے عطا کیا ہے, وہ اللہ اور تیرے نام پر تیری رضا کے لیے قربان کیا جا رہا ہے. تو نعمتوں کا اعتراف ہونا چاہیے کہ وہ اللہ کی طرف سے ہے.
नेमतें अल्लाह की तरफ से हैं, कुर्बानी का जानवर अल्लाह की तरफ से है, माल अल्लाह की तरफ से है, ये सब कुछ अता करदा अल्लाह तबारक व तआला का है। इस बात का एतराफ हमें आपको करने की जरूरत है। जब जानवर ज़बह कर रहे थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस वक्त आपने क्या कहा था? अल्लाहुम्मा हादा मिनका, ऐ अल्लाह ये तेरी जानिब से है, वो अल्लाह का और तेरे लिए कुर्बान किया जा रहा है, मेरा कुछ नहीं है, तेरा दिया हुआ है तेरे नाम पर कुर्बान हो रहा है, तेरा दिया हुआ है तुझे राजी करने के लिए ज़बह किया जा रहा है, बस तू कबूल फरमा ले और उसका अजर सवाब दुनिया में आखिरत में अता फरमा दे। ये मकसद होना चाहिए हमारे और आपके जहन के अंदर, ये तसव्वुर, ये हिसाब, ये शऊर बदस्तूर रहना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला का अता करता है। अच्छा, उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहकर के ज़बह किया करते थे, अल्लाह के नाम से ज़बह करता हूँ, यही हुआ ना लियज़कुर इस्मल्लाह, ताकि अल्लाह के नामों का, अल्लाह के नाम का जिक्र करें, ताकि लोग अल्लाह के नाम लें जानवर को ज़बह करते वक्त। और दूसरी आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने क्या फरमाया, लितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून, ताकि अल्लाह तबारक व तआला, ताकि अल्लाह तआला ने तुम्हें जो जानवर अता फरमाए हैं तो उन पर अल्लाह तबारक व तआला की किबरियाई बयान करो, लितुकब्बिरुल्लाह, ताकि तुम किबरियाई बयान करो अल्लाह का नाम और अल्लाह की बड़ाई अल्लाह अकबर कह करके जानवर को ज़बह करो। तो इसमें कुर्बानी का एक बुनियादी मकसद क्या है, अल्लाह की तौहीद का ऐलान, अल्लाह की बड़ाई का ऐलान, अल्लाह के नाम का ऐलान। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चार किस्म के लोगों पर लानत फरमाई है, उसमें से एक शख्स वो भी है जो अल्लाह के इलावा के लिए जानवर ज़बह करे। लअनल्लाहु मन ज़बह लिग़ैरिल्लाह, लअनल्लाहु मन आवा मुहदिसन, लअनल्लाहु मन ग़य्यर मनार अल-अर्ध, लअनल्लाहु मन लअना वालिदै, चार किस्म के लोग, अल्लाह ताला की लानत है उसके ऊपर जो अपने माँ बाप पर लानत करे, अल्लाह की लानत है उस पर, अल्लाह की लानत है उस पर जो जमीन के निशानात को बदल दे, अल्लाह की लानत है उस पर जो किसी जालिम फसादी और किसी मुजरिम को घर में पनाह दे, किसी बिदती को पनाह दे, और अल्लाह की लानत है उसके ऊपर जो गैरुल्लाह के लिए ज़बह करे, गैरुल्लाह के लिए ज़बह करे। तो दुनिया जब शिर्क कुफर कर रही है उस वक्त मुसलमान ऐलान करता है कि जानवर अल्लाह का दिया हुआ है और अल्लाह के नाम से कुर्बान करने की जरूरत है। जिस दिन जानवर ज़बह होते हैं, चार दिनों तक मेरे भाइयों दुनिया के चप्पे चप्पे में मुसलमान जहां जहां बसता है ये ऐलान करता है कि जानवर अल्लाह का है और अल्लाह के नाम से कुर्बानी हो रही है। ये बुनियादी मकसद है अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद का ऐलान। इसीलिए आगे आयत करीमा में क्या फरमाया, फइलाहुकुम इलाहुम वाहिद, इसलिए मुसलमानों याद रखो तुम्हारा माबूद सच्चा माबूद एक है, तुम्हारा माबूद हकीकी माबूद एक है। हम इसी बात का ऐलान करते हैं, इसीलिए अल्लाह का नाम लेकर के कुर्बानी करते हैं। उसके बाद अल्लाह ने क्या फरमाया, अगले वाले हिस्से, फलहू अस्लिमू, फलहू अस्लिमू, इसलिए उसी के सामने सरे तस्लीम खम कर दो, उसी के हुक्म के सामने झुक जाओ, उसी के फरमान के सामने झुक जाओ, उसके हुक्म के सामने अपने सारे जज्बात को कुर्बान कर दो, अपनी भावनाओं को, तमन्नाओं को, अपनी मर्जी को, अपनी सोच को ज़बह कर दो, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के सामने झुक जाओ। जैसे इब्राहिम झुक गए थे, इस्माइल झुक गए थे, ऐसे भी तुम भी अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के सामने झुक जाओ। फलहू अस्लिमू, उसी के लिए तुम ताबे हो जाओ, अल्लाह ही के ताबे हो जाओ। उसके बाद अल्लाह ने आखिर में क्या फरमाया, वबशिरिल मुखबितीन, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप उन लोगों को जो अल्लाह के सामने झुकने वाले हैं, अल्लाह के सामने सर तस्लीम खम करने वाले हैं, उसके अहकाम पर अमल करने वाले हैं, उसके फरामीन पर अमल करने वाले हैं, आप उनको जन्नत की बशारत सुना दीजिए और उनको जन्नत की मगफिरत की खुशखबरी सुना दीजिए। मेरे भाइयों, आयत करीमा में कितने पैगाम मिल गए, एक पैगाम तो यह है कि अल्लाह की तौहीद का ऐलान करना है, अल्लाह की तरफ से नेमत है उसका इकरार करना है, अल्लाह की वाहिद की वहदानियत का ऐलान करना है, अल्लाह तबारक व तआला के सामने सरे तस्लीम खम कर लेना है, अल्लाह के सामने झुक जाना है, उसके सामने खुशू खुजू का मुजाहरा करना है, अकल के साथ नहीं, बड़कपन के साथ नहीं, एहसास बर्तरी के साथ नहीं, बल्कि गुलामी और पस्ती के एहसास के साथ अल्लाह तबारक व तआला के सामने कुर्बानी की इबादत को अंजाम देना है। मेरे भाइयों, बुनियादी मकसदों में से एक दूसरा मकसद अल्लाह तबारक व तआला का तक्वा है। अल्लाह तबारक व तआला का तक्वा यानी असल दिल की कैफियत अल्लाह तबारक व तआला देखना चाहता है, तुम्हारे दिल में कुर्बानी का जज्बा सच्चा है,
या सच्चा नहीं है, रियाकारी का तो जज्बा नहीं है, दिखावे का तो मसला नहीं है, नामुनूक का मसला तो नहीं है, पब्लिसिटी और शोहरत का मसला तो नहीं है। अल्लाह तबारक तआला यहां तक्वा देखना चाहता, दिल का तक्वा, इखलास देखना चाहता है। इसीलिए कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारक तआला ने कुर्बानी के सियाक में इरशाद फरमाया, लन यनालल्लाह लुहूहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक्वा मिनकुम। अल्लाह फरमाता है, याद रखो, हरगिज हरगिज मुसलमानों, हरगिज हरगिज न तुम्हारे जानवरों का गोश्त अल्लाह को पहुंचता है, न तुम्हारे जानवरों का खून अल्लाह को पहुंचता है, वलाकि यनालुहु तक्वा मिनकुम, बल्कि तुम्हारे दिलों का तक्वा अल्लाह तबारक व तआला को पहुंचता है। ना हमारे गोश्त की कसरत देखना चाहता है अल्लाह, कितनी तादाद लाए, कितना 100 किलो, कितना क्विंटल, कितना टन गोश्त हमने जबह करके बांटा तकसीम किया, नहीं, अल्लाह तबारक व तआला खून भी देखना नहीं चाहता, कितने जानवर तुमने जबह किए हैं, ना ये गोश्त अल्लाह को पहुंचता है, ना ये खून अल्लाह को पहुंचता है। अल्लाह को जो पहुंचता है वो तुम्हारा तक्वा अल्लाह तबारक व तआला को पहुंचता है, तुम्हारे दिल की कैफियत। इसीलिए अगर खून बहाना मकसद होता तो अल्लाह तबारक तआला ने इस्माइल अलैहिस्सलाम की गर्दन पर इब्राहिम की छुरी चलवा दी होगी। अल्लाह तबारक तआला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हाथों को रोका और उनके बदले में वफदैनाहु बिज़बहिन अज़ीम, हमने एक बहुत बड़ी कुर्बानी के बदले में हजरत इस्माइल को बचा लिया। अल्लाह ने क्या फरमाया सूरह साफ़ात के अंदर, वफदैनाहु बिज़बहिन अज़ीम, बहुत बड़ी कुर्बानी के बदले में उसको फिदिया बना करके इब्राहिम इस्माइल अलैहिस्सलाम को छुड़ा लिया। मेरे भाइयों, जब छुरी चलने वाली थी तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ने क्या ऐलान फरमाया, कद सद्दक्तर रुया, आपने तो ख्वाब सच कर दिखाया, इन्ना कदालिका नजज़िल मुहसिनीन, हम नेक कारों को मुफलिसों को ऐसे ही बदला दिया करते। मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक तआला ने क्या फरमाया, फलम्मा अज़लमा वतल्लहु लिलजबीन, जब दोनों बाप इब्राहिम और बेटे इस्माइल दो के दोनों अल्लाह ताला के हुक्म के सामने झुक गए, दोनों तैयार हो गए, फरमान हुआ, अल्लाह का हुक्म हुआ, मैंने कुर्बानी करनी है, तुम्हें कुर्बानी करनी है अपने बेटे की, ख्वाब में दिखा दिया, बाप ने बेटे को जिक्र कर दिया, बाप भी राजी है, बेटा भी राजी है, और पूरा सियाक बतलाता है, माँ भी राजी है, हजरत हाजर भी राजी है, कोई बात नहीं, अल्लाह तबारक तआला के हुक्म पर बेटे की कुर्बानी कर दो, बेटे की कुर्बानी कर दो। अल्लाह ने क्या फरमाया, वतल्लहु लिलजबीन, और जब इब्राहिम ने अपने बेटे इस्माइल को पहलू के बल लिटा दिया, पेशानी के बल लिटा दिया कि छुरी चला दे, उस वक्त ऐलान हो गया, बस बस आपने इब्राहिम ख्वाब को सच्चा कर दिखाया, ख्वाब को हकीकत में बदल दिया, बस इतना काफी है, आगे कुछ नहीं मतलब है, न इस्माइल का खून चाहिए, न इस्माइल की जान चाहिए, न इस्माइल का गोश्त चाहिए, बस यही यही इम्तिहान था तुम्हारा, तुम्हारे दिल को देखना था, तुम्हारे दिल की कैफियत क्या है, बस उसी का अंदाजा लगाना था। इसीलिए हमें और आपको इस बात का हुक्म दिया, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया, कुल, आप ऐलान कीजिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और नबी ऐलान करे यानी हम भी ऐलान करें, नबी को हुक्म है, सारी उम्मत को हुक्म है, सब ऐलान करें, क्या, इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व मामाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, यकीनन मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी और मेरा जीना, मेरा मरना सब अल्लाह तबारक व तआला के लिए, अल्लाह तबारक व तआला के लिए, यही अल्लाह तबारक व तआला देखना चाहता है, ना ये हमारा ज़ाहिरी जिस्म देखना चाहता है, ना हमारा माल देखना चाहता है, ना हमारी शक्ल देखना चाहता है, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला हमारा तक्वा देखना चाहता है। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही मुस्लिम की रिवायत में इरशाद फरमाया था, इन्नल्लाहा ला यंज़ुरु इला सुवरिकुम व अजसामिकुम वलकिन यंज़ुरु इला क़ुलूबिकुम व अमवालिकुम, इन्नल्लाहा ला यंज़ुरु इला अजसामिकुम व अमवालिकुम वलकिन यंज़ुरु इला क़ुलूबिकुम व अमवालिकुम, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी शक्लों को नहीं देखता है, तुम्हारे जिस्मों को नहीं देखता है, तुम्हारे माल को नहीं देखता है, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे दिलों को देखता है और तुम्हारे आमाल और किरदार को देखता है, ये अल्लाह तबारक व तआला को मतलूब है। मेरे भाई, इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, अत्तक्वा हाहुना, अत्तक्वा हाहुना, अत्तक्वा हाहुना, तक्वा यहां है दिल में, अगर यहां तुम्हारा जज्बा दिल का सच्चा है
तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें उसका अजर अता फरमाएगा। और तुम्हारे दिल के अंदर तक्वा अगर सच्चा होगा तो तुम्हारे आमाल भी दुरुस्त होंगे, तुम्हारा किरदार भी अच्छा होगा, इसका असर हाथ पर भी दिखाई देगा, पैरों पर भी दिखाई देगा, तुम्हारे जिस्मों पर भी दिखाई देगा, तुम्हारे हर हर सुलूक पर, तुम्हारे हर हर किरदार पर उसका असर दिखाई देगा अगर दिल की गहराई में तब्बा होगा तो। मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों ये पैगाम है, तो अल्लाह की तौहीद का पैगाम कुर्बानी की तरफ से, कुर्बानी के जरिए से, अल्लाह तबारक व तआला के तक्वे का पैगाम कुर्बानी के जरिए से अल्लाह तबारक व तआला हमें दे रहा है। ऐसे ही कुर्बानी के पैगाम में से और उसके मकासिद में से मकसद क्या है, कुर्बानी के इस मौके पर हम कुशादगी के साथ, फरावानी के साथ गोश्त खाएं, खिलाएं, इसके अंदर हमदर्दी का जज्बा भी होना चाहिए, इसके अंदर कुर्बानी के अंदर लोगों के साथ मोहब्बत का, लोगों के साथ शफकत का, मुहताजों के साथ नरमी का, जरूरतमंदों के साथ, जरूरतमंद जो हाथ फैलाने वाले हो वो भी, जो हाथ ना फैलाने वाले हो वो भी, हर तरह के लोगों को इस कुशादगी के मौके पर गोश्त को खिलाया जाए कुशादगी के साथ। अल्लाह तबारक व तआला ने इस हवाले से दो तीन जगहों पर इस बात का तज़किरा फरमाया। अल्लाह फरमाता है फकुलू मिनहा वअतइमुल खानिआ वलमुतर, ऐ लोगों जब गोश्त, जब जानवर तबीह हो जाए, उसके पहलू गिर जाएं, उसके टुकड़े कर दिए जाएं, उसके गोश्त को तकसीम कर दिया जाना चाहिए उसको, उसको तुम खाओ पियो खिलाओ भी, फअतइमुल फकुलू मिनहा, खुद भी खाओ कुर्बानी का जानवर, वअतइमुल खानिआ वलमुतर, और उसको भी खिलाओ जो नहीं मांगता है, जरूरतमंद है, वलमुतर, और उसको भी खिलाओ जो मांगता है, हाथ फैलाने वाला भी, मांगने वाला भी, इजहार करने वाला भी, उसको भी खिलाओ, और जो इजहार न खिलाने वाला, कोई खुद्दार है, कोई इज्जतुल नफ्स वाला है, उसे भी खिलाओ, दोनों को खिलाओ। दूसरी आयत में अल्लाह ने फरमाया वा अतइमुल बाइसल फकीर, वा अतइमुल बाइसल फकीर, और उसे भी खिलाओ जो मुहताज और बेकस है, जरूरतमंद है, उसे भी खिलाओ। मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों इस मौके पर आप याद करें कि अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात बयान फरमाई, कुरान करीम में अल्लाह ताला ने बाकी बातों को बयान फरमाया, साथ ही साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस भी आप याद रखें, आपने फरमाया था अय्यामु अक्लिन व शुर्बिन व ज़िक्रिन लिल्लाह तआला, ये कुर्बानी के जो चार दिन है, यौम नहर, उसके बाद तीन अय्याम मज़ीद, अय्याम मिना, अय्याम तशरीक, ये चार के चारों दिन क्या है, अय्याम अक्लिन व शुर्बिन व ज़िक्र लिल्लाह तआला, ये खाने के दिन है, पीने के दिन है, अल्लाह तबारक व तआला को याद करने के दिन, अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र करने के दिन है। तो पता ये चला कि एक मौका क्या है, एक मकसद क्या है, खुशहाली के साथ खाना खिलाना, जरूरतमंदों को, ऐसा को, गरीब को, बच्चों को, मोहताज सबको खिलाना, ये भी बुनियादी मकसद है। ऐसे एक मकसद ये भी है कुर्बानी का कि हम उस अजीम शान कुर्बानी की यादगार को याद करें, जो इब्राहिम की कुर्बानी, इस्माइल की कुर्बानी का वाकया है, उस वाकये को याद करें, ज़बीह अलैहिस्सलाम और ऐसे ही खलील अलैहिस्सलाम की उस तारीखी कुर्बानी को इस मौके पर याद करें। एक और मकसद है अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रिया अदा करें, अल्लाह तआला का शुक्र करें। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कलाम की आयतों में इस बात का जिक्र फरमाया है, अल्लाह की बड़ाई बयान करो, अल्लाह तआला का शुक्रिया अदा करो, इसलिए अल्लाह ने तुम्हें कुर्बानी अता फरमाई है। मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों बस अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल हमें अपनी कुर्बानियां खास मकासिद के एहसास के साथ, शऊर के साथ, उसी जज्बे के साथ अंजाम देने की तौफीक अता फरमाए, और सबसे बड़ा इखलास, तक्वा, लिल्लाहियत, तौहीद, ये सबसे बुनियादी मकसद है। कभी आपकी हमारी कुर्बानी से ये जज्बा दूर ना हटने पाए, वरना ये सारा माल, ये सारी मेहनत, ये सारी कोशिश सब के सब अकारत हो जाने का खतरा है। अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको थोड़ा करने की तौफीक अता फरमाए, ज्यादा करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला अपनी रिजा के लिए, इखलास के लिए करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह अज़्ज़ व जल हमारी कुर्बानियों को कबूल फरमाए, अल्लाह ताला हमें और आपको उसका सिला और बदला दुनिया में आखिरत में अता फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला कुर्बानी को गोश्त खोरी होने से बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि। الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد وبارك على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.